Hi guys, welcome to my YouTube channel. I'm Sunil. Today I will talk about confusion English word and sentence. Without wasting time, ले चलता हूँ आपको अपने स्क्रीन बोर्ड पे। गाइस जैसा कि देख रहे हो मैं अपने स्क्रीन बोर्ड पे हूँ और यहाँ पे ये वर्ड इंग्लिश वर्ड आ गया है। जैसा कि दोस्तों आपने यहाँ पे गाइस आप देख रहे हो ये इंग्लिश वर्ड है। इसको क्या बोलते हैं आपने मैंने भी इसको पहले गलती किया था, जो कि मैंने एक इंटरव्यू देने गया था एमआर का, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का। उसमें हमसे पूछा गया, एक बुक इंग्लिश दे दिया गया था, मैंने उसमें इसको गलती बताया, उसमें मैंने इसको टॉर्च पढ़ता था। तो दोस्तों आप भी गलती करते होगे, आज से आप वो गलती नहीं करोगे। इसको क्या बोलते हैं? टफ बोलते हैं। इसको बोलते हैं दोस्तों टफ। आप इसको नोट कर लेंगे, इसको टफ बोलते हैं। यानी टफ मीन्स क्या होता है, आप लोग यहाँ देख रहे हैं। टफ मीन्स आपको एक कठिन होता है, समस्या होता है, राइट, जो कि यहाँ पे देख रहे हैं। ये एडजेक्टिव है टफ, टफर एंड टफेस्ट। तो टफ मीन्स क्या होता है दोस्तों? कठिन होता है। आप लोग बोलते हैं यहाँ पे कि आप यहाँ पे इट विल बी टफ डिसीजन टू मेक। इसका मतलब हुआ कि आप यह कठिन निर्णय होगा। ही हैड टफ टाइम ऑफ इट, उसके पास इसका कठिन समय था। तो इस तरह से आप बोलते हैं टफ। यानी आप बोलते होंगे अपने रोजमर्रा का जिंदगी में कि अरे यार ये क्या है, कठिन है, ये मैथ जो है कठिन है, इट इज वेरी डिफिकल्ट, राइट। तो इसको टफ बोलते हैं। उसी तरह ये क्या है, इसको क्या बोलते हैं? कफ। कफ कौन सा कफ है? खांसी वाला कफ है। ये क्या है? कफ है, जो कि इसको क्या बोलते हैं? खांसी। खांसी। ये आप यहाँ पे आई हैव अ कफ, राइट। तो एक कफ है खांसी वाला। मुझे खांसी है, बोलते हैं ना मुझे खांसी है, तो वही वाला एक कफ है। उसी तरह इसको क्या बोलते हैं? रफ। इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? रफ बोलते हैं। बोलते हैं कि यह मेरा जो कॉपी है वो रफ है। दिस इज द रफ कॉपी, राइट। तो इसको एस दिस इज द रफ कॉपी। तो आई थिंक आपको कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। आज से आप इसको नहीं भूलेंगे। इसको GH यानी फॉ बोलते हैं। रफ, कफ एंड टफ, राइट। टफ मीन्स क्या होता है? कठिन, समस्या बोलते हैं। इट इज वेरी डिफिकल्ट, यह बहुत कठिन है, समस्या है। ये क्या है? कफ है दोस्तों। क्या है गाइज? कफ है। कफ जो आप बोलते हैं मेरे को कफ हो गया है, आई हैव ए कफ, मुझे खांसी है। एंड ये रफ है, दिस इज द रफ कॉपी। तो गाइज आप डेली यूजेस सेंटेंस आप सीखना चाहते हैं तो मेरे प्लेलिस्ट को विजिट करना होगा। वहां पे एक फोल्डर बना हुआ फराटीदार इंग्लिश का, राइट। तो उस में जाकर आप बहुत सारे इस तरह का सेंटेंस एंड वर्ड जाकर सीख सकते हैं। और दोस्तों आपसे अगर मेरी चैनल पे आपने फर्स्ट बार विजिट किया है तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड दोस्तों में इसको शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब करके बेल को जरूर दबा लीजिएगा आगे इस तरह से वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।